देखो ये तोता भी पढ़ने जा रहा है। जैसा कि आपने देखे होंगे बहुत से इंसान ही पढ़ सकते हैं, जानवर भी पढ़ते हैं, समझ सकते हैं, पर ये तोता आपको बताएगा कि ये क्या चीज़ है। बताएगा नहीं, मतलब ये अभी देखिए ये मछली की ओर जा रहा है। ये समझ रहा है कि ये असली मछली है, खाने की कोशिश कर रहा है ये, पर ये इनके हाथों में जो है ये खाने नहीं दे रहा है। एक कोने में था। देखो उस तोते को अपने मन में पढ़ रहा है। देखो इसकी जीभ को देखो और इसको देखो, देखो देखो ये तोते को देखो भाई। देखो ये क्या पढ़ रहा है। देखो ये पढ़ भी रहा है, इसके मुंह पे देखो। ये जा भी नहीं सकता कहीं। देखो जोरे से देखो इसको पास से। ये तेज पलटने की कोशिश कर रहा है।